हर बच्चों का है सपना आवासीय मां माया मेमोरियल पब्लिक स्कूल में ही पढ़ाई हो अपना। बिहार सरकार से मान्यता प्राप्त कंप्यूटर एजुकेशन और स्मार्ट क्लास की उत्तम फैसिलिटी के साथ शिक्षा की अलख जगाने वाला विगत 20 वर्षों से आपकी सेवा में सतत प्रयासरत सबसे विश्वसनीय शिक्षण संस्थान आवासीय मां माया मेमोरियल पब्लिक स्कूल। हमारे यहाँ इंग्लिश मीडियम में नर्सरी से वर्ग 8वीं तक की पढ़ाई अनुभवी एवं योग्य शिक्षकों के द्वारा करवाई जाती है। हमारे यहाँ बिहार बोर्ड स्पेशल वर्ग 7वीं से 12वीं तक के लिए सभी विषयों की कोचिंग सेंटर की भी सुविधा उपलब्ध है। यदि देखना चाहते हैं रंग अपने बच्चों में शिक्षा रूपी फूल का, तो देना होगा शिक्षा उन्हें आवासीय मां माया मेमोरियल पब्लिक स्कूल का। जी हां, आवासीय मां माया मेमोरियल पब्लिक स्कूल सकरा, पहाड़पुर, सिमरी, बख्तियारपुर, सहरसा। नवीन सत्र हेतु फ्री नामांकन जारी है। इतिहास बदलने की पढ़ेगा इंडिया तभी तो आगे बढ़ेगा इंडिया। सीबीएसई पैटर्न पर आधारित प्री नर्सरी टू 8 के लिए आवासीय मां माया मेमोरियल पब्लिक स्कूल में एडमिशन शुरू है। जी हां, आपके क्षेत्र का सबसे विश्वसनीय इंग्लिश मीडियम स्कूल आवासीय मां माया मेमोरियल पब्लिक स्कूल में नर्सरी से वर्ग 8वीं तक के लिए नए सेशन का फ्री एडमिशन शुरू है, तो शीघ्र आएं और नामांकन करवाएं। हमारे यहाँ वर्ग 7 से 12वीं तक के लिए सभी विषयों की कोचिंग क्लासेज की भी उत्तम व्यवस्था है। हमारा पता है आवासीय मां माया मेमोरियल पब्लिक स्कूल सकरा, पहाड़पुर, सिमरी, बख्तियारपुर, सहरसा। नए सेशन के लिए फ्री नामांकन जारी है। ये मां माया मेमोरियल पब्लिक स्कूल सह कोचिंग सेंटर, ए वे ऑफ ब्राइट फ्यूचर, बेस्ट एजुकेशन एंड मॉडर्न फैसिलिटीज। योर चाइल्ड्स एजुकेशन इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी। फ्री एडमिशन गोइंग ऑन नर्सरी टू क्लास 8 फॉर न्यू सेशन। डायरेक्टर सुधांशु कुमार मनोज। ये भी खुशियों की सौगात है। सफलता की राह के लिए आवासीय मां माया मेमोरियल पब्लिक स्कूल आपके साथ है, क्योंकि यहाँ पर अनुभवी एवं योग्य शिक्षकों के द्वारा नर्सरी से 8वीं तक के सभी बच्चों को अंग्रेजी मीडियम में पढ़ाया जाता है। हमारे यहाँ बच्चों की इंग्लिश स्पीकिंग पर विशेष ध्यान दिया जाता है। यहाँ पर जवाहर नवोदय विद्यालय, नेतरहाट, सिमुलतला एवं सैनिक स्कूलों में प्रवेश परीक्षा की तैयारी के लिए उत्तम व्यवस्था है। हमारे यहाँ सर्वोत्तम शिक्षा, उत्तम संस्कार, संतुलित आहार के लिए छात्रावास की उत्तम व्यवस्था है। प्रत्येक वर्ग कक्ष एवं विद्यालय में सीसीटीवी की निगरानी में पढ़ाई की उत्तम व्यवस्था है। यहाँ पर शांतिपूर्ण और सुरक्षित वातावरण में पढ़ाई की उत्तम व्यवस्था है। हमारे यहाँ प्रत्येक विषय के लिए अलग-अलग अनुभवी एवं प्रशिक्षित योग्य शिक्षकों के द्वारा पढ़ाई की उत्तम व्यवस्था है। यहाँ पर कंप्यूटर क्लास की भी उत्तम व्यवस्था है। हमारे यहाँ संगीत, नृत्य, चित्रकला, क्विज एवं खेल कूद के द्वारा बच्चों का सर्वांगीण विकास किया जाता है। यहाँ पर
कमजोर विद्यार्थियों के लिए अतिरिक्त पढ़ाई की भी समुचित व्यवस्था है। हमारे विद्यालय में सीबीएसई बोर्ड के पैटर्न पर साप्ताहिक एवं मासिक टेस्ट की समुचित व्यवस्था है। यहाँ पर प्रत्येक विषय समय से समाप्त हो इसकी गारंटी दी जाती है। सभी मार्गों पर बच्चों के आने जाने के लिए स्कूल बस की भी सुविधा उपलब्ध है, वो भी सबसे कम फीस में। यहाँ पर बिहार सरकार एवं भारत सरकार की आरटीई के तहत प्रथम वर्ग में नामांकित 25% एवं बीपीएल धारी गरीब छात्रों के लिए निशुल्क पढ़ाई की व्यवस्था है। तो हमारे यहाँ बिहार बोर्ड स्पेशल वर्ग 7वीं से 12वीं तक के लिए सभी विषयों की कोचिंग क्लासेज की उत्तम व्यवस्था है। यहाँ पर 10वीं कक्षा में 100% सफलता की गारंटी दी जाती है अगर छात्र नियमित हो। साथ ही साथ यहाँ पर सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी भी करवाई जाती है। तो सोच क्या रहे हैं, आज ही आए आवासीय मां माया मेमोरियल पब्लिक स्कूल सकरा पहाड़पुर सिमरी बख्तियारपुर और बिना किसी संकोच के बिना किसी टेंशन के अपने बच्चों के भविष्य को उज्जवल करने के लिए अपने बच्चों का नामांकन आवासीय मां माया मेमोरियल पब्लिक स्कूल में करवाएं। नए सेशन के लिए एडमिशन शुरू है, वो भी बिल्कुल ही फ्री। विशेष जानकारी के लिए आप मोबाइल नंबर पर भी संपर्क कर सकते हैं। हमारा मोबाइल नंबर है 8521429418। हमारा दूसरा मोबाइल नंबर है 8252084989। डायरेक्टर सुधांशु कुमार मनोज। आपको उज्जवल भविष्य, शानदार करियर का संकल्प आपके बच्चों के लिए आवासीय मां माया मेमोरियल पब्लिक स्कूल ही है सबसे उत्तम विकल्प। नए सेशन के लिए फ्री एडमिशन चालू है। आपके बच्चों के भविष्य को उज्जवल करने के लिए, उसके करियर को शानदार बनाने के लिए सबसे कम फीस में बेहतरीन शिक्षा प्रदान करने के लिए संकल्पित शिक्षण संस्थान आवासीय मां माया मेमोरियल पब्लिक स्कूल लेकर आया है बेहतरीन शिक्षा, संस्कार और उज्जवल भविष्य की गारंटी। जिस प्रकार माली छोटे छोटे पौधों को सींचकर उसे देखभाल करके बड़ा करता है, उसी प्रकार हम आपके बच्चों को शिक्षा और संस्कार देकर काबिल बनाते हैं। तो आज ही आएं आवासीय मां माया मेमोरियल पब्लिक स्कूल सकरा पहाड़पुर सिमरी बख्तियारपुर और अपने बच्चों का नामांकन करवाएं। नए सेशन के लिए फ्री नामांकन चालू है। यहाँ पर बिहार बोर्ड स्पेशल क्लास 7 से 12th तक के लिए सभी विषय का ऑल सब्जेक्ट का कोचिंग सेंटर भी चलता है। विशेष जानकारी के लिए आप मोबाइल नंबर पर भी संपर्क कर सकते हैं। हमारा मोबाइल नंबर है 8521429418। हमारा दूसरा मोबाइल नंबर है 8252084989। डायरेक्टर सुधांशु कुमार मनोज। शिक्षा मेरा अधिकार है।